जो आप स्क्रीन में वीडियो देख रहे हो रियल नहीं है, इसे एआई के थ्रू बनाया गया है। इस अकाउंट ने ऐसे वीडियो पोस्ट करके लाखों में फॉलोअर्स गेन कर लिए हैं। तो चलो बताता हूँ आप भी इस तरह की वीडियो कैसे बना सकते हो। तो आपको ChatGPT पे आकर इस प्रॉम्प्ट को पेस्ट कर देना है और आपकी कुछ तरह की इमेजेस रेडी हो जाएंगी। उसके बाद आ जाना है किलिंग एआई की वेबसाइट पर और इमेज अपलोड करके इस प्रॉम्प्ट को पेस्ट कर देना है और नेगेटिव प्रॉम्प्ट में ए वाला प्रॉम्प्ट पेस्ट कर दो और जनरेट कर दो और आपकी वीडियो बनकर रेडी हो जाएगी।